हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है हमारे जिम कॉर्बेट पार्ट 3 में। इस वीडियो में हमने ढेर सारी मस्ती की है, सिंगिंग कंपटीशन किया है, आगे देखिए। तो दोस्तों हम अभी खेलने जा रहे हैं गेम जिसमें एक एक करके सब सॉन्ग आएंगे। तो स्टार्ट मेरे से होगा, घर पे ही आएगा। चलिए मम्मी की गा दी चना वे घर आ जावे, ओला वे घर आ जावे, चना वे घर आ जावे, ओला वे घर आ जावे, तेरिया उड़ीक दिया मुख चल सा नचनी न रोग मुका जावे, चना वे घर आ जावे, ओला वे घर आ जावे। मैंने बोला रूल है। नहीं सही कह रहा है। सुन, जो रूल ना माने उसको निकाल दे। अच्छा निकाल दे इसको, मुझे भी निकाल दे, उसको भी निकाल दे। माने या ना ये वाली लकड़ी आगे से पकड़ लो, खुद पकड़ के पकड़े। हाँ पकड़ लो, जल्दी गा तो सही यार, कोई ऐसे ऐसे नहीं। ओ बेटा आकी दुनिया में भी अगर ले बेटा प्यार न किया तो क्या किया। तूने तो असली वाले फेल कर दिया। भी अगर ले बेटा प्यार न किया तो क्या किया। सारा मूड खराब कर दिया। अब दोस्तों जैसे कि प्रवीण ने गा दिया है, अब नंबर देखते हैं तो सुनैना यहाँ पे बैठी है तो वो गाएंगी। सुनैना तुम गाओगे ना, पास करो। सुनैना नहीं नहीं नहीं, ये टास्क है, नहीं तो मैं ये टास्क कर लो जो मैंने ये वाला टास्क दिया है। सुनैना आने दो। हाँ लाइक इसका गाना बताओ कोई सा भी जो भी अच्छा लगता हो, या अरे कभी कॉलेज में गाया था एक गीत, वही वाला गाना, वही वाला गाना, वही वाला वही वाला गा दो, वही वाला गा दो। क्या वो दिन में तो वही वाला गा दो। अरे मैं अब आवाज गा दो। चलो गेम खत्म। तो जैसे कि सुनैना ने गाया, अब उसके बाद हमारे अंकुर है वो गाएंगे गाना। बहुत बढ़िया गाते हैं, मैंने तो सुना है, आज देख लेंगे। अंकुर जी तो सच है ये तुम्हारे को बनता है, मिलता है ऐसा। अच्छा अच्छा वाइफ की लगाना हमें तुमसे प्यार, ये हम नहीं अगर जी नहीं अब दोस्तों कंचन जी गाएंगी, जैसे कि श्रीवास्तव जी गाएंगी जी ने गा दिया है, तो ठीक है। तुम्हारे गाना नहीं लकड़ी पकड़ तुम्हारे मांगेगा। मेरे तो वैसे सती होने का मन है, जब से शादी लकड़ी पकड़ना तो कम हो। अरे पॉज मत कर, दिल्ली चल रहा है, ये बंद करने गया देखो। हाँ गा वेल दोस्तों, जैसे कि कंचन जी ने गा दिया, अब अंकित जी गाएंगे कि वो क्या गाते हैं। लेट्स सी, चलिए स्टार्ट करिए। अद्दू देख लो, बाकी का काम तुम्हारा है।
ठीक है, आज अगर कुछ नहीं बोली ना जिंदगी भर नहीं बोल पाऊंगी, दबती रहोगी चीजों में। दबती तो वो कभी नहीं है। कोई वर्ड का उल्टा डायमंड इन द स्काई। जूते बेटे के लिए हो गया, वाइफ के लिए गाओ। दो गाने पड़ेंगे ये हाँ पोएम जो गाया वो उसे 2 सुना दी है। ये अब हमटी डमटी तो पूरा आता भी क्या नहीं क्या क्या तो अब हमने स्पेशल ऑप्शन दिया था अंकित को क्या चाहिए, क्या चाहिए? क्योंकि वो गा नहीं पा रहे थे तो स्पेशली पोएम का ऑप्शन दिया था। देन अब अदिति जी का नंबर है, वो कहेंगे लेट्स सी। मुझे आई होप अदिति जी काफी अच्छा गाएंगे उनसे ज्यादा। वेल बढ़िया, काफी अच्छा गाया अदिति ने, काफी अच्छा गाया है। जैसे कि लास्ट नंबर सुबी जी का है, ये अब काफी बढ़िया गाइए, इसके दी एंडिंग काफी अच्छी होगी। आई होप सो हैप्पी एंडिंग होनी चाहिए सुबी जी को, इसलिए हमने लास्ट में बताया था। ये काफी बेस्ट गाएंगे, मेरे को तो अच्छा होना चाहिए, क्लाइमैक्स अच्छा होना बढ़िया चाहिए। जा रहे हैं। तो अब सुबी जी गाएंगी, काफी बेस्ट गाती है। मैंने तो जैसे कि अंकुर जी ने मेरे को बताया काफी अच्छा गाती है। कुकुर जी नहीं, अंकुर जी। अंकुर जी बोला, अंकुर जी बोला उधर साले। सुबी जी गाएंगे, कुकुर जी सुनाई दिया। नहीं नहीं, सुबी जी गाइए। तुमसे ऐसा लगा तुमसे मिलके, अरमां हुए पूरे दिल के, ओ मेरी जाने वफा, तेरी मेरी मेरी तेरी एक जान, साथ तेरे रहेंगे सदा, तुमसे न होंगे जुदा, तुमसे मिलके ऐसा लगा तुमसे मिलके, अरमां बाबा के इतने पास नहीं जाते बाबा। ग्रेट एंडिंग दोस्तों, इससे अच्छा एंडिंग कुछ नहीं हो सकता। कुकुर जी गाना डिजर्व। कोई ना, ये भाई तू जल रहा है मेरी किस्मत से, और कोई बात नहीं, जलन बोल रही है, अब बंद कर। तो दोस्तों मेरे को नहीं लगता इससे अच्छी एंडिंग कुछ हो सकती थी। काफी अच्छा गाया और काफी अच्छा चैलेंज था, सबने एक्सेप्ट किया और अच्छा गाया। तो हम इसी हैप्पी एंडिंग के साथ इस टास्क को एंड करते हैं। लेट्स सी आगे क्या होता है। तो ढेर सारी मस्ती करने के बाद हम डिनर करने आ गए, जिसमें राइस थी, दाल थी, मिक्स वेज थी, शाही पनीर था, चाप था, नॉन वेज भी था। आप देख सकते हैं ये सब लेकर हमारे सारे दोस्त बैठे हैं खाना खाने के लिए। लेकिन मेरा ये जो फ्रेंड है, इसे पता नहीं क्या क्रेविंग आती है, ये मीठा ज़्यादा खाता है। ये 5 कटोरियाँ देख सकते हो, 5 कटोरी मीठा लिया है। इतना तो कोई मीठा भी नहीं खाएगा। तो आप देख सकते हैं कि लोग अपना कैसे पैसे बचाते हैं, कि अपनी बोतलें रिफिल कर रहे हैं, ऐसे पैसे बचाए जाते हैं। आप इनसे सीख सकते हैं, काफ़ी सीख ले सकते हैं। करके पैसे बहुत ज़्यादा हमारा खर्चा, ये तो बॉटल भरी भरी पेट और भर रही है। दोस्तों रात का डिनर काफ़ी अच्छा था, इसलिए मैं मॉर्निंग में भी आ गया खाने। काफ़ी अच्छा था, यहाँ पास्ता था, पुलाव था, छोले भटूरे थे, काफ़ी सारे सैंडविचेस थे, टेस्टी था। तो दोस्तों हम अब जिम कॉर्बेट को छोड़ के दिल्ली की तरफ डेस्टिनेशन है हमारी, वहाँ जाएंगे एंड सब यही है। तो कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका? पूरा पीसफुल वातावरण और शांति। आपको क्या अच्छा लगा? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। यहाँ पे शेर अच्छे लगे, शेर के झुंड अच्छे लगे। दोस्तों सफारी में शेर का एक्सपीरियंस तो बहुत ही बेहतरीन था। शेर हमने देखा है कल, बहुत काफी बढ़िया शेर थे।
बाग बगीचे, जितनी हरियाली उतना खतरा। तो दोस्तों अब हम जा रहे हैं अपनी अपनी डेस्टिनेशन रिटर्न। हिप हिप हुर्रे! हिप हिप हुर्रे! हिप हिप हुर्रे! ये हमारी आखिरी मोमेंट्स हैं जिम कॉर्बेट की, हमारे ग्रुप की। रिसोर्ट से बाहर निकलते वक्त हमने ये बॉन फायर किया था, उसका फ़ोटो है। फिर हम चलते हुए फिर रास्ते में रुके। इस राजा जी ढाबा नाम था इसका, काफ़ी प्रीमियम ढाबा था, काफ़ी बड़ा एरिया में बना रखा था, काफ़ी अच्छा लुक दे रहा था, लग्जरियस लुक मैं कहूँगा। देखिए कितना अच्छा है। इसके अंदर हम गए तो काफ़ी हाइट पे तो इसका रूफ़ था, काफ़ी शोरफुल, काफ़ी अच्छा था। मैं यहाँ का मेन्यू भी अगर आपको बताऊँ तो खाने में भी जितना देखने में सुंदर लग रहा है उतना ही खाने में भी टेस्टी था। हमने अपने खाने का वेट कर रहे थे, काफ़ी वेट करने के बाद वेटर हमारा खाना लेकर आया। फिर काफ़ी देर वेट किया हमने, फिर खाना आया, फिर हमने अपना खाना खा के दोबारा से मस्ती की। हो गया किया तो क्या किया, किया तो क्या किया। ये फेवरेट लाइन है। पीने पी रे रम गर्मी में विस्की, तो दोस्तों ये था हमारा जिम कॉर्बेट का व्लॉग। तो आई होप आप सबको काफी अच्छा लगा होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कीजिए ताकि ऐसी वीडियोस आप तक पहुंचती रहे, और नेक्स्ट व्लॉग हमारा जैसे आता है आपको जल्द ही अपडेट करेंगे। तो हमारे और वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बाय।